बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। आज अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से हमारे इलाके में जो बरान रहमत नाज़िल हुई है, उसकी वजह से इलाका भर में एक दिलकश समा सा पैदा हो गया है। मैं इस वक्त कोटराजा और स्वाबा की हदूद से गुज़र रहा हूँ और यकीन कर लें कि आसमां पे बादलों का एक साया देखकर और नीचे ज़मीन पे सरसब्ज़ इलाका देखकर दिल इतना खुश हो रहा है और बहुत फ़ख्र महसूस हो रहा है कि अल्लाह ताला ने हमारे इस इलाके को बहुत सी नेमतों से नवाजा है। और यही चीज़ देखकर मुँह से निकलता है फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, बेशक तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। वस्सलाम, अल्लाह हाफिज़। आपका अपना दोस्त अल्ताफ़ शाह।